अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खरीद से होंगे और मैं भी अल्लाह के फजल करम से खरीद से हूँ। और मैं अभी ये ज़िला झेलम के किनारे पहुँचा हूँ। ये ज़िला झेलम है और ये दरिया क्रॉस करेंगे तो आगे जो है ज़िला सरगोदा है और ज़िला सरगोदा में जाएंगे। ये कश्ती के ज़रिए यहाँ से जाते हैं और यहाँ से बड़ा मज़ा आता है। बहुत खूबसूरत व्यू है। ये पीछे देखें, ये दरिया बह रहा है, किश्ती आ रही है और ये इस किनारे आ रही है ज़िला झेलम के किनारे, और अभी ये वापस फिर ज़िला सरगोदा जाएगी। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सर जी, कैसे हो? खैर बच्चे ठीक हो? अल्लाह का शुक्र। तो सामने सुनो, अल्हम्दुलिल्लाह खैर। ये मैं ज़िला सरगोदा में पहुंचा हूं और यहाँ पे ये गन्ना लोड कर रहे हैं।
व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। इंशाल्लाह कल फिर नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।